अस्सलामुअलैकुम, दिस इज सैयद ताहा और आज के वीडियो में हम लोग करने जा रहे हैं कैंपिंग, वो भी पाकिस्तान के एक ऐसे खूबसूरत जंगल में जहां आप लोग आज तक यकीनन नहीं गए होंगे। वो जगह का नाम है जी शरान फॉरेस्ट और ये ट्रिप पॉसिबल हुआ है WM टूर्स की वजह से। सो एक थैंक यू तो बनता है गाइस। अब मैं आपको मिलवाता हूँ पाकिस्तान के उन मारूफ गिटारिस्ट से जिनको आप लोग तो नहीं जानते मगर मैं जानता हूँ। ये हैं जी सुबान और शेज, आपस में लड़ते रहते हैं और अच्छे दोस्त भी हैं। अब मैं आपको मिलवाता हूँ हमारे सबसे ज्यादा हल्ला गुल्ला करने वाले टूरिस्ट से। ये हैं जी हुसनैन और अब्दुल समद। कूल है ना। और फाइनली मैं आपको मिलवाने वाला हूँ ये हैं जी ज़िशान भाई जिनकी वजह से ट्रिप पॉसिबल हुआ। और अब चलते हैं अपने व्लॉग की जानिब। हमारा सफर शुरू हुआ जी पारिस से, जहां पे WM टूर्स ने ये शानदार जीप पहले से बुक करा के रखी हुई थी। और ये भाई साहब तो बहुत ही ज्यादा जरूरी हैं ट्रिप के लिए, ताकि हमारा ट्रिप शुगल वाला हो सके। थोड़ी देर बाद हम लोगों ने खान साहब को कहा कि मड़ा गाड़ी निकालो ताकि हम लोग पहुंचे शरान फॉरेस्ट, क्योंकि हमसे इंतजार नहीं हो पा रहा था। और इस तरह हमारा सुहाना सफर शुरू हुआ इन खतरनाक रास्तों से। रास्ते काफी कठिन थे मगर जो सी मंजिल थी वो काफी ही खूबसूरत थी। इसकी वजह से कुछ कठिन रास्ते हम लोगों ने काट ही लिए। रास्ते में हमें काफी मुश्किलात भी आई, जैसे कि हमारी जीप हीट अप हो गई। और उस मोमेंट में हमें खान साहब ने पता क्या कहा, बड़ा टेंशन ना लो, हम अभी जीप ठंडा करता है। और थोड़ी देर बाद खान साहब ने हमें ओके का ग्रीन सिग्नल कराया और कहा जी आओ चलते हैं वापस शरान की तरफ। और हम लोग वापस उन खूबसूरत रास्तों पे चल पड़े जहां हमारा एक खूबसूरत मंजिल इंतजार कर रही थी। और कुछ ही लम्हात के बाद हम लोग पहुंच गए शरान फॉरेस्ट। ये है वो खूबसूरत वादी जिसको देखने के लिए हम लोग अभी तक इतना उतावले हो रहे थे। तो जी गाइस, अब मैं पहुंच चुका हूँ शरान फॉरेस्ट और मेरे पीछे आप लोग पॉट्स तो देख सकते हैं, लेकिन हम लोगों ने इनकी बुकिंग टाइम पे नहीं कराई थी और इसकी वजह से मुझे रहना पड़ेगा जी कैंप रेंट पे। और ये जो सा टूर है जिन्होंने स्पॉन्सर किया है मुझे, बेसिकली वो ये मुझे कैंप रेंट पे लेके देंगे। और आज रात हम लोग जो भी एक्टिविटीज़ करेंगे वो सारी की सारी आपको दिखाएंगे और आपको मैं ये बताऊंगा कि यहाँ पे कितनी सेफली आप कैंपिंग कर सकते हैं और हम लोग कितना सेफली यहाँ का टूर कर सकते हैं विद WM टूर्स। और बस आप वीडियो देखते जाएं, बड़ा मज़ा आ रहा है। ये देखें मेरे पीछे, मैं जीप पे बैठा हूँ इस टाइम, जिस जीप पे हैं यार, सफ़र बहुत हिला देने वाला था, हिल गया हूँ। ये हैं जी वो गरीब खाने जिनमें हम लोगों ने रुकने का फैसला कर लिया हुआ था। तो जी जनाब, अब मुझे हो चुकी भी ये कैंप की अलॉटमेंट और मेरे साथ जो सा मेरा ग्रुप है आया हुआ है, WM टूर्स लेकर आई है यहाँ पे। वो सारे के सारे शिफ्ट हो चुके हैं अपने अपने कैंप में। और हमारा शाम का सीन ये है कि हम लोगों ने रात बॉनफायर करना है और यहाँ पे बताना है कि यहाँ पे रात कैंप्स में कैसे गुजरती है। और उसके साथ साथ मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूँ। जिस एरिया में मैं रुका हूँ ना, उस एरिया को एक स्पेसिफिक नेम दे दिया गया है और वो एरिया का नेम क्या है, आ जाइए सिनेमैटिक्स देखते हैं। ये है जी बैचलर्स एरिया। बैचलर्स एरिया हो और बैचलर्स पार्टी ना हो, ये मुमकिन नहीं। हम लोगों ने सोचा क्यों ना एक बैचलर्स पार्टी की जाए और वहां पे इन लोगों ने अपने डांस के जौहर दिखाए और जाली नोट लुटाए।
और इसके बाद हमारे दोस्तों ने तैयारी कर दी बॉनफायर नाइट की। तो आइए चलते हैं उनकी तैयारियों की जानिब। सोबान और शिज आपस में जैम कर रहे हैं ताकि वो हमारी आज की बॉनफायर नाइट और बेहतरीन बना सकें। और डिनर के बाद सुभान और शिज ने लगाई अपनी परफॉर्मेंस से बॉनफायर नाइट में रौनक। बॉनफायर नाइट के बाद हम लोगों ने प्लान बनाया एक खौफनाक जंगल में जाने का, जहां पर एक भूतिया घर है जिसके बारे में कहानी मैं आपको नहीं बल्कि वहां के रहने वाले लोग आपको सुनाएंगे। मगर हम लोगों ने इस पहाड़ी पे जाने का फैसला कर लिया था और कुछ लम्हात बाद मैं आप लोगों को अपनी हालत दिखाने वाला हूं, मेरे साथ जो से लोग गए थे उनके साथ। तो जी अभी हम लोग इस टाइम पहुंच चुके हैं शरान फॉरेस्ट। बिल्कुल इसके बैक साइड पे एक पहाड़ी वाक़ है जहाँ पे यानी कि बिल्कुल एक डेंस किस्म का फॉरेस्ट है और वहाँ पे मैं अपने कुछ दोस्तों के साथ ना हाइक करके आया हूँ। और ये दोस्त देख लें, इन सबको इस टाइम बड़ी बुरी हालत है क्योंकि हम लोग बड़े ही ख़तरनाक रास्ते को ना आधी रात को 12 बजे हमने कवर किया। और अब हम लोग यहाँ पे एक ऐसे पॉइंट पे पहुँच गए हैं जहाँ से दोबारा से दूसरी पहाड़ी को रास्ता शुरू हो रहा है। तो हम लोगों ने सोचा क्यों ना हम लोग वापस चलें क्योंकि रास्ते में काफ़ी जंगली जानवरों की आवाज़ें भी आई हैं, तो हम लोग ज़्यादा जान का रिस्क नहीं लेंगे। हम लोगों ने राउंड अबाउट 3 to 4 किलोमीटर्स का हाइक कर ली है। अब हम लोग वापस जाएंगे अपने कैंप की जानिब और सुबह का इंतज़ार करेंगे। मैंने कहा ये भी थोड़ा सा एडवेंचर होना चाहिए। बैक साइड दिखा दो जहाँ भाई की बात का बुरा ना मानना, ये एक मिनट वापस ज़हनी तनाजुल खराब है। इसकी तरफ से मैं माफी मांग, असल में इसके चक्कर में हम ठीक हो गया। तो बाकी हम जो सूरत हाल है वो नीचे जाके डिस्कस करते हैं। कौन बचता है? बहुत नाजुक सूरत हाल, बहुत नाजुक सूरत हाल। कैमरामैन से इल्तिजा की जाती है कि यहाँ पे बंदे गिने, नीचे जाके फिर बंदे गिने के कितने हैं बाकी। देखो यार मैं गिनता हूं 1 2 3 4 5 6 7 8 कितने 8 बंदे हैं। अभी इस टाइम ना हम लोग यहाँ से गुजर रहे थे तो अचानक ही हमारे रास्ते से ना एक लूमड़ी ने रास्ता काटा। तो हमारे लिए ज़रा ये एक डरने वाली बात थी कि आगे कोई शेर ना आ जाए, तो मैंने कहा ये भी आपको बता दूं। तो अभी तो हम लोग जा रहे हैं वापस कैंप की तरफ, देखें अब आगे क्या क्या चीज़ें मिलती हैं। अगर कुछ और मिलेगा तो मैं दोबारा आपको अपडेट करूँगा। मेरे 50 रुपए गिरे हैं वो ढूंढ लो। और इनके सस्ते जोक सुनते ही सब लोग गहरी नींद सो गए और सुबह तक सोए ही रहे। अस्सलाम वालेकुम। रात के खासे एडवेंचर के बाद हम लोग आके अपने कैंप्स में सो गए थे और आपको मैं दिखाता हूँ कि हमारे कैंप का क्या हाल है इस टाइम। सब लोग किस तरह खाना बदोशों की तरह सो रहे हैं। ये हैं जी अब्दुल समद साहब, ये हैं जी सोबान भाई, और ये 2 बंदे जो उनसे थे ना ये पहले उठ चुके हैं और ये लाश पता नहीं किसकी पड़ी है। और ये हैं जी जैन भाई। चलो ये यार शानी भाई तुम सबको बुला रहे हैं क्यों? नाश्ता तैयार हो गया? चलो भाई नाश्ते का टाइम हो गया, चले। अब इस टाइम मैं चलता हुआ जा रहा हूँ नाश्ते की जाने, साथ साथ हम लोग ये मैं आपको दिखाता हूँ यार मैं किस गरीब खाने में रुका था। वो देखें मेरे पीछे कैंप्स हैं। यहाँ पे ना इस टाइम टेम्परेचर रात को इतना ड्रॉप कर गया था कि मैं आपको बता नहीं सकता। और रात को गैस जंगल के अंदर ना जो हम लोगों ने कुछ एक आध जानवरों की आवाज़ें सुनी हैं वो बहुत डरा देने वाली थी और वो जगह ही बड़ी खौफनाक थी।
तो लेकिन वो एक किस्म का एडवेंचर था। मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा, आप ये मत कीजिएगा, अगर कर रहे हैं तो अपनी ज़िम्मेदारी पे कीजिएगा। अब मैं नाश्ता कर लूँ ज़रा, फिर मैं मिलता हूँ आपसे आगे। हमारे जी प्रोफेशनल शेफ़ इन्हें स्पेशल हम लाहौर से बुलाया। ये हमें यहाँ पे भी मज़ेदार खाने वाले इन वादियों में, इन जंगलों में, यहाँ पानी बहुत मुश्किल से मिलता है। यहाँ हमें नई नई स्वीट डिश खिला रहे हैं नाश्ते के बाद हमें कि क्या इसका नाम है, यही बता सकते हैं भाईजान इसका नाम क्या है ये बता दो। ये पड़गुल्ला। इसके अंदर आपने क्या क्या चीजें डाली हैं? इसके अंदर बहुत से इंग्रेडिएंट्स हैं। हाँ जी, उमर भाई बताते हैं। वो आपको इसके अंदर सर अखरोट है, दूध है, चीनी और अंडा मिक्स करके इसको बनाया गया है। लिहाजा जब ये आप खाएंगे तो फिर ही आप बताएंगे। और दूसरी जानिब सोबान एक जिम्मेदार वालिदा की तरह हमारे लिए कॉफी तैयार कर रहे थे इन हसीन वादियों में। डांस वाला सीन तो हुआ ही नहीं, तो आइए चलते हैं डांस की जानिब। इसके बाद हमारे शम्सी तवानाई पे चलने वाले स्पेशल डांसर्स फ्लोर पर आए और उन्होंने अपने डांस के जोहर दिखाए। और घरों पे वापस जाने से पहले सब ने मिलके गुड बाय सॉन्ग गाने का सोचा और हम लोग चलते हैं अपने गुड बाय सॉन्ग की जानिब। किस्मत का खेल है सारा, फिरता था मैं आवारा, ये क्या से क्या हो गया। जिंदगी एक पल में सारी यूं पलट गई हमारी, मौत है तू मुझको ना बता। और टूर के एंड पर मुझ पे कस्टमर रिव्यूज लेना फर्ज हो चुका है, तो आइए चलते हैं कस्टमर रिव्यूज की जानिब और शुरू करते हैं। यार बिल्कुल भी इस ट्रिप में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आया, बकवास ट्रिप था आज का। बहुत मज़ा आया, मैं कहता हूँ इतनी मज़े की ट्रिप। यार आप सब आओ, एंजॉय करेंगे। और ये मैं किसी के भी दबाव में आके नहीं कह रहा, ये तो मेरे भाई हैं। बहुत मज़ा आया। चलिए अस्सलाम वालेकुम, आऊं फ़रहान आया हुआ हैदराबाद में। आऊं हिते आयो आहियां WM टूर्स सां गॾु। मूंखे इलाही मज़ो आयो आहे हिते, इलाही सुठो पॉइंट आहे। आऊं सभिनी खे रिकमेंड कंदुसि हिते अचो, अची इंजॉय करो। इलाही सुठा माण्हू आहिनि, इलाही ऑर्गेनाइजेशन बेस्ट आहे। आई वेरी लाइक इट, आई अप्रिशिएट इट। Hello, Assalamu alaikum. I'm Abdul Samad from Lahore and I came here with WM Tours and it was really fantastic. We had barbecue and I must say that the service of WM Tour was superb and I really enjoyed it. I'm Sayyid Hussain Ali Bukhari. मैंने WM Tours को ज्वाइन किया था इस्लामाबाद से और अब हम लोग आए हैं शारान वैली। माशाल्लाह ये बहुत अच्छी प्लेस है और ख़ूबसूरती इधर बहुत ज़्यादा है। और कीप क्लीन पाकिस्तान एंड पाकिस्तान जिंदाबाद। हेलो, माय नेम इज़ सैयद ज़ैनुर रहमान और मैं WM टूर्स के साथ शारान वैली आया हुआ हूँ। यहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा मज़ा आया। इन्होंने लाइव बारबेक्यू किया, बॉनफायर किया, वाटरफॉल किवाई वाटरफॉल, और वहाँ पे इन्होंने डांस शो एक ऑर्गेनाइज किया, तो बहुत ज़्यादा मज़ा आया। अस्सलाम वालेकुम, मैं इत्थे WM टूर्स ਦੇ ਨਾਲ ਆਇਆ ਵਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੇਜ ਦੇਖਿਆ ਸੀ ਫੇਸਬੁੱਕ 'ਚ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਲੱਗਿਆ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ ਇਸ ਟੂਰ ਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਓ ਤੇ ਮਜ਼ਾ ਕਰੋ। ਜੇ ਕੋਈ ਕਮੀ ਪੇਸ਼ੀ ਹੋਏ ਤੇ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹੋਵਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਸਬੂਤ ਦੇ ਸਕਦੇ ਕਿ ਕੋਈ ਕਮੀ पेशी नहीं है। मुझे हमसे निकलने में पहले यार WM सीरियस टाइम आया कहाँ से हूँ तुम वो ये नहीं बोलना, ये नहीं भाई की चुकी से। ये ना बोल कहाँ से आया, ये ना बोल कहाँ से आएगा। मैं अच्छा चलो यार।
मैं WM टूवर्स के साथ आया और यहाँ पे सब अंकल बहुत गंदे थे। तो जी अब हम लोगों के वापस जाने का टाइम हो गया। मैंने कहा कि क्यों ना आज जीप पर खुद जाया जाए। खान साहब से मैंने बड़ी ज़बरदस्ती से जीप ली है, तो अब चलते हैं जीप पर। आए मेरा तो आज का ये खूबसूरत सा सफ़र ख़त्म हुआ, मगर WM टूर्स आपका साथ निभाते रहेंगे ताकि आप भी ये खूबसूरत पाकिस्तान देख सकें और ये जान सकें कि कैसा है हमारा पाकिस्तान। अल्लाह ताला हमारे पाकिस्तान को महफूज रखे और इस धरती पे कभी भी कोई आंच ना आए। आज का ये व्लॉग यहीं पे ख़त्म होता है। अल्लाह हाफ़िज़।